हेलो। कैसे हो? अरे यार, मैं तो खाना खाऊंगा पहले। हाँ भाई, मजा आ गया। मैं दूध भी पी लेता हूँ थोड़ा सा। भाई आप सुनाओ, कैसे मुंह लटकाए बैठे हो? प्रॉब्लम क्या है? ये हमसे शेयर करो। हम आपकी हर प्रॉब्लम का समाधान कर सकते हैं। हाँ भाई, आप सुनाओ अपनी प्रॉब्लम। तो भाई, मैंने खाना भी खा लिया है। अच्छा अच्छा, समझ गया तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है। हाँ भाई, तुम्हें कपड़ों को लेकर के बहुत परेशानी हो रही है। और मैडम श्री को भी डिजाइन नहीं मिल पा रहे हैं। तो क्यों ना आप आर के भाई के पास चले जाते हो। वहाँ आपको हर वैरायटी के नए नए डिजाइन मिलेंगे। लाचा है, प्लाजो है, नारकली सूट है, लहंगा चोली है, कोट पैंट है, शेरवानी भी है, खानी भी है, कुर्ता पजामा भी है, शेरवानी भी है। देखो, डिजाइन के बारे में तो नहीं बोलूंगा, क्योंकि वहां तो भंडार है डिजाइनों का। हाँ, एक चीज बता सकता हूँ, उनका मोबाइल नंबर मैं जरूर दे सकता हूँ। मेरे दोस्त, नोट करो: 9871 940 857 है। बस फटाफट कॉल करो और उनसे चाहे डिजाइन प्राप्त करो। आ, आ, आ। लेकिन मेरे इस चैनल को इस करना ना भूलें, और आर के भाई को ना भी ना भूलें।